दोस्तों देखिए, ये दोनों आदमी आके लेग पीस चुरा लेती है। लेकिन एक आदमी देख लिया, चोरी करके लेके जा रही है, लेकिन दुकान वाले को कुछ भी मालूम नहीं आया। जब दुकान वाले देखती है इसका लेग पीस नहीं है, इसका दिमाग सड़ गया। दुकान वाले बोलती है मेरा लेग पीस कहाँ गया। इधर उधर देखने के बाद चोर को देखा, फिर उसके पीछे जाने लगा। जाके चोर को पूछती है मेरा लेग पीस कहाँ गया। चोर तो कहती है चोरी नहीं किया मैंने। फिर उसको चेक करने लगा, फिर डस्टबिन को चेक करने लगा। जब नहीं मिला, उसको जाने दिया चोर को। फिर दुकान के मालिक जा रहा है। चोर तो इधर उधर देखती है, फिर जा रहा है। जो आदमी चोरी करते हुए देखा उसको पीछे पीछे आ रहा है। दुकान के मालिक दुकान के पास आया, फिर सोच रहा है मेरा लेग पीस कहाँ गया। फिर ये आदमी गाड़ी के उधर छुप गया। फिर ये दोनों आदमी मिलकर लेग पीस को खा रहा है। तो दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब एक लाइक कर देना।